चाषी मानक पई आसीछि एक आश्वस्तिकर खबर। पछक पछ आसुछि दुईटी लघुचाप। ओडिशा रे आगामी दिन में प्रबल रतिप्रबल वर्षा एवं लघुचाप रही बोली आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षरु सूचना प्रदान कर जाइछि। तेबे ओडिशा रे केउ सब जिल्ला रे अधिक मात्रा वर्षा हबो एवं एहार प्रभाव केउ जिल्ला रे सब अधिक रहिबो तानै वीडियो रे संपूर्ण अपडेट पाइ परिबे। ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु, जहा फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना हम चैनल रे आपण पाइ परिबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर पर नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली गोटे सप्ताह मध्य दुईटी लघुचाप आसुची ओडिशा को। यह नहीं पूर्वानुमान करिछि आंचलिक जलवायु केन्द्र। तेबे आसंता 7 तारिख में गोटे लघुचाप सृष्टि होगा जाउथिला बेले 15 और 16 तारिख में आउ एक लघुचाप सृष्टि हो पारे बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक जलवायु केन्द्र। तेबे 7 तारिख में सृष्टि होगा जाउथिबा लघुचापटी उत्तर बंगोपसागर सृष्टि हो पारे। तेणु राज्य में पूर्व लघुचाप तुलन में अधिक वर्षार संभावना रही लघुचाप रे। यह लघुचाप जो राज्य में विभिन्न स्थान में प्राय 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत वर्षा लगी रहिबो। तेणु जून मासरे जो नियंटिया वर्षा होईछि ताहा जुलाई मासरे भरण होबो बोली पाणीपाग मेडाल पक्षरु आकलन कर दैछि। 3 दिन जाए राज्य में प्रबल रतिप्रबल वर्षार आशंका रही बेले 6 तारिख राज्य में वर्षार प्रकोप वृद्धि पाइब। सही दिन मयूरभंज, केन्दुझर, मालकानगिरी, कोरापुट और रायगढ़ में प्रबल रतिप्रबल वर्षा हो पारे। मंगलवार राज्य में वर्षार प्रकोप ह्रास पाई। कां भां अंचल को छाड़देले सारा राज्य में सुखिला पाग रही बेले यही स्थिति को आहरी 3 दिन जारी रहिबो बोली आंचलिक जलवायु केन्द्र कहिछि। अन्यपटे मंगलवार सुधा राज्य में स्वाभाविक वर्षा तुलन में 26% कम वर्षा होइछि। एही समय रे मयूरभंज सबुठु कम अर्थात 65% नियंटिया वर्षा होइछि। बाकी 12 जिले में स्वाभाविक वर्षा होइतिला बेले अन्य जिला गुड़िक नियंटिया वर्षार जारी रही। अन्यपटे जुलाई मास पई भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु आकलन जारी रही। एथिरे दर्शा जायछि जे जुलाई मासरे आगामी दिन में अधिक मात्रा ओडिशा रे वर्षा रही बोली जणा पड़िछि। आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षरु 6 तारिख रे परे अधिक मात्रा वर्षा हेबो बोली सूचना प्रदान कर जायछि। सेति पई आपण माने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण माने केउ जिल्ला रो आम वीडियो को देखुचंती, आपनक अंचल रे वर्षा एवं खरार परिमाण केउ भली रहिछि वीडियो रो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु। तो यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियो आपको भल लगी है वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप अच्छे प्रथम थर पर चैनल आप वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु, जहाँ न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो आम चैनल आप पाई परिबे। रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।